أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون. يا أيها الذين آمنوا تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وَأُولَٰئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. صدق اللہ العظیم. محترم حضرات، سامعین کرام، حاضرین مسجد، عزیزوں اور بزرگوں، یہ قرآن مقدس کے چوتھے پارے کی سورہ آل عمران کی پاکیزہ مبارک نورانی آیتیں ہیں. دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ان مقدس آیات کی روشنی میں صحیح اور سچی بات عرض کرنے کی توفیق نصیب فرمائے اور ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اس سے پہلے کی آیات میں تذکرہ تھا اہل کتاب کا، یہود اور نصارہ، ان کی شرارتوں کا، ان کے مکر کا، ان کے فریب کا، اور دین اسلام میں جو وہ شبہات پیش کرتے تھے ان شبہات کا. اسی درمیان میں اللہ تعالیٰ نے کعبے کا ذکر کیا اور حج بیت اللہ کا تذکرہ فرمایا، اور پھر وہی تذکرہ شروع ہو گیا اہل کتاب کا. اہل کتاب یہ شبہات پیش کرتے تھے کہ ہمارا نبی تمہارے نبی سے افضل، ہماری شریعت تمہاری شریعت سے افضل، ہمارا قبلہ تمہارے قبلے سے افضل، اور یہ بھی کہتے تھے کہ ابراہیم علیہ السلام کا قبلہ یہی تھا جو ہمارا ہے، یعنی بیت المقدس. تم لوگ کہتے ہو کہ ہم ابراہیم علیہ السلام کے ملت پر ہیں، طریقے پر ہیں، حالانکہ ان کا جو قبلہ تھا وہ تمہارا قبلہ نہیں ہے. ان کا قبلہ بیت المقدس تھا، وہیں رہے، وہیں پلے، وہیں زندگی گزری، وہیں انتقال ہوا. اللہ نے جواب دیا، جھوٹ، اہل کتاب ہو کر تم جھوٹ بولتے ہو. سب سے پہلا گھر جو اللہ کی عبادت کے لیے اللہ کی طرف سے مقرر کیا گیا وہ کہاں ہے؟ الذی ببکہ، جو بکے میں ہے، یعنی مکے میں ہے. مبارکاً،
वो बड़ा बरकत वाला है। हुदल लिल आलमीन, मशरिक मगरिब पूरी दुनिया के मुसलमानों का रहनुमा है। कहीं भी हो रुख उसी तक की तरफ करके नमाज पढ़ी जाएगी। और बताया कि ये क़िबला बनाया हुआ भी इब्राहीम अलैहिस्सलाम का है और इस्माईल अलैहिस्सलाम का है। और इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आमद, उनका इसको तामीर करना, इसकी अलामत यहाँ मौजूद है। और वो क्या है? मकामु इब्राहीम, मकाम इब्राहीम है यहाँ। तो अहले किताब की शुबे को अल्लाह ने दूर कर दिया। इसी तरह एक शुबा उन्होंने और पेश किया था कि आप कहते हैं कि हम इब्राहीम अलैहिस्सलाम के मानने वाले हैं, हालांकि इब्राहीम अलैहिस्सलाम जिस चीज़ को हराम समझते थे तुम मुसलमान उसको हलाल समझते हो। वो क्या था? ऊँट का गोश्त और ऊँट का दूध। अल्लाह ने उसका जवाब दिया, ये भी झूठ है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम की शरीयत में जो चीज़ें हलाल थीं, आखिरी पैगंबर की शरीयत में भी वही चीज़ें हलाल। और ऊँट का गोश्त और उसका दूध, ये तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पोते हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत याकूब इसराइल अलैहिस्सलाम ने मन्नत मानकर अपने ऊपर हराम किया था। तो ये तो बहुत ज़माने की बात है, बहुत ज़माने बाद की बात है। तो अल्लाह ताला इन आयात में उनका जवाब देने के बाद अहले किताब को तंबीह कर रहा है। क्या फरमाया? कुल, ए पैगंबर आप कहिए, या अहलल किताब, ए किताब वालो, लिम तकफुरून बि आयातिल्लाह, अल्लाह की आयतों का इनकार क्यों कर रहे हो? तुम जाहिल नहीं हो, तुम अहले किताब। उन किताबों में भी जो अल्लाह के अहकाम मज़कूर हैं, उन अहकाम का इनकार क्यों कर रहे हो? अल्लाह ताला ने कुरान नाजिल करके दूध का दूध पानी का पानी कर दिया कि पहला क़िबला बैतुल्लाह है और ऊँट का गोश्त इब्राहीम अलैहिस्सलाम पे हराम नहीं था, याकूब अलैहिस्सलाम ने हराम किया। जब ये हक बात वाज़ हो गई खुल के, अब तो मान लो, तो अब भी इनकार किए जा रहे हो। कहिए, ऐ किताब वालो, लिम तकफुरून बि आयातिल्लाह, क्यों इनकार कर रहे हो अल्लाह की आयतों का? वल्लाहु शहीदुन अला मा तअमलून, और अल्लाह बाखबर है जो तुम कर रहे हो। तुम जो कार्रवाइयाँ कर रहे हो ये अनजाने में नहीं कर रहे हो, जानबूझ के कर रहे हो। लोगों को गुमराह कर रहे हो तो कम इल्मी की वजह से नहीं, इल्म के बावजूद ये कार्रवाइयाँ अल्लाह को पता है सब। और जब पता है तो फिर अल्लाह के वहाँ जाना है और रत्ती रत्ती का हिसाब लेगा, एक एक अमल पे मुआख़ज़ा होगा और सज़ा होगा। फरमाया, कुल, ऐ पैगंबर आप कहिए, या अहलल किताब, ऐ किताब वालों, लिम तसुद्दून अन सबीलिल्लाह मन आमन तबगूनहा इवजा वअंतुम शुहदा वमल्लाहु बिगाफिरिन अम्मा तअमलून। जब तुम अहले किताब हो, पढ़े लिखे हो, और तुम्हारी किताबों में आखिरी पैगंबर का, आखिरी पैगंबर की उम्मत का
साफ साफ किताबों में तज़किरा मौजूद है। लिहाजा इस इल्म का तकाजा तो ये था कि जब आखिरी नबी आते तो सबसे पहले कलमा तुम्ही को पढ़ना चाहिए। क्यों? तुम जानते थे और बाकी लोग जानते नहीं थे, और ऐसे जानते थे जैसे कि बेटा अपने बाप अपने बेटे को पहचानता। गलती नहीं हो सकती। ये वही नबी है जिसका जिक्र है तौरेत में, जिसका जिक्र है इंजील में, जिसका जिक्र है तमाम आसमानी सहाइफ में। सलाम उस पर कि जिसका जिक्र है सारे मसाहिफ में। सलाम उस पर कि जो मजरूह हुआ बाजार ताइफ में। हर आसमानी किताब में जिसका जिक्र, और ऐसा जिक्र है कि तुम सब इंतज़ार कर रहे थे, सारे अहले किताब मुंतज़िर थे आखिरी नबी आ जाए तो फिर तुमको बताएंगे, शिद्दत से मुंतज़िर थे। और जब वो नबी आ गए तो सबसे पहले जानने के बावजूद सबसे पहले इनकार करने वाले तुम ही बन गए। और इनकार का बेस क्या था? जानना नहीं। इनकार की बुनियाद क्या थी? इसलिए नहीं कि तुम जानते नहीं थे आखिरी नबी को, बल्कि जानते तो खूब थे। इनकार की वजह क्या थी? कि ये हमारी बिरादरी के नबी नहीं है, ये बनी इसराइल में नहीं है, ये इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद में है। अल्लाह कहता है इल्म का तकाजा तो ये था कि ईमान लाने में सबसे आगे तुम ही होते, मगर तुम्हारा जुर्म यही नहीं है कि हक वाज़े होने के बाद तुमने ईमान कबूल नहीं किया। एक जुर्म तुम्हारा जुर्म यह है, जानने के बावजूद भी ईमान कबूल नहीं किया, एक जुर्म था। मगर यही जुर्म नहीं है तुम्हारा, दूसरा जुर्म है। दूसरा जुर्म इससे ख़तरनाक, जो अल्लाह के बंदे ईमान कबूल कर चुके हैं तुम चाहते हो कि वो भी ईमान से महरूम हो जाए। हम तो डूबे हैं सनम, तुमको भी ले डूबे न। खुद मुसलमान होंगे, जो मुसलमान हैं उनको भी मुसलमान रहने नहीं देंगे। यहूदियों ने इस तरह की शरारतें और कार्रवाइयाँ बहुत की। इससे पहले आप सुन चुके हैं क्या कहा था यहूदियों ने, क्या प्रोग्राम बनाया था कि फजर की नमाज हम सब लोग मिल के मस्जिद नबवी में हुजूर के पीछे पढ़ें और ऐलान करें हम सब मुसलमान हो गए, तो बड़ा चर्चा होगा, बड़ा शोहरा होगा, पढ़े लिखे लोग अहले किताब कितने अच्छे लोग हैं, कितने सच्चे लोग हैं, इंसाफ वाले लोग हैं, तासुब नहीं है कि देखिए इन्होंने कलमा पढ़ लिया, तो बड़ी जय जयकार होगी हमारी। और शाम को असर के वक्त हम सब ऐलान कर दें कि जी नहीं, हम इस मज़हब को छोड़े दे रहे हैं, सवेरे मुसलमान होंगे शाम को छोड़ देंगे, तो मैसेज क्या जाएगा पब्लिक में? क्या जाएगा? ये पढ़े लिखे लोग हैं, समझदार लोग हैं, इंसाफ वाले लोग हैं, इन्होंने इस्लाम कबूल किया, इसमें इन्होंने कोई ख़राबी देखी? जब ही छोड़ भी दी। और हम लोग तो जाहिल हैं, हम लोग को तो ख़राबी पता नहीं, ये पढ़े लिखे लोग हैं, तो नतीजा ये होगा हम तो सिरे से मुसलमान ही नहीं हुए थे, दिखावे के लिए वो मुसलमान होंगे, लेकिन जो सच्चे मुसलमान थे वो क्या हो जाएंगे? वो भी इस्लाम छोड़ देंगे। ये तरकीब काहे की थी? खुद तो इस्लाम कबूल नहीं किया, दूसरे लोगों को भी इस्लाम से महरूम कर। अल्लाह ताला कोई कार्रवाई नहीं मालूम? अल्लाह कह रहा कुल ऐ पैगंबर, इनसे कह दो, ये ना समझना कि तुम्हारी हरकतें कोई नहीं जानता। या अहल किताब, ऐ किताब वालों, लिम तसुद्दून अन सबीलिल्लाह, क्यों रोकते हो उन लोगों को जो ईमान ला चुके? खुद तो ईमान नहीं लाए, एक जुर्म। दूसरा जुर्म
क्यों रोकते हो उन लोगों को जो ईमान ला चुके। तबगूनहा वजह, तलाश करते हुए इस्लाम में ख़राबी। इस्लाम में तो कोई ख़राबी है ही नहीं, फ़र्ज़ी ख़राबियाँ पैदा करके लोगों को मिसगाइड कर रहे हो। सीधा रास्ता है मगर उसे तुम आड़ा बना के पेश कर रहे हो। तबगूनहा वजह, तलाश करते हुए उसमें ख़राबी, आयब। वअंतुम शुहदा, और तुम सब अंदर से जानते हो कि इस्लाम में कोई ख़राबी नहीं है। इस्लाम बेदाग मज़हब है, इस्लाम बेदाग मज़हब है, इसमें कहीं से कोई नुक्ता रखने की, एतराज़ करने की गुंजाइश ही नहीं। अगर कोई आदमी एतराज़ करता है इसका मतलब ये है उसका दिमाग सही नहीं। क़ुरान तो सही है, क़ुरान में क्या कहा खुदा ने, ला रैबा फी, क़ुरान में शुबा नहीं है, शक नहीं है। और फिर भी कोई क़ुरान में अगर शक कर रहा है तो इसका मतलब क्या हुआ, क़ुरान में तो शक नहीं है मगर उसके दिमाग में शक है। चश्मा उसने लगा रखा है, कैसा सुर्ख डार्क कलर का, और क्या कह रहा है, ये बल्ब जो है ये लाल है, ये लाल है, और सारे लोग बगैर चश्मे के देख रहे हैं, वो कह रहे थे तो बहुत सफ़ेद है रोशनी इसकी, जी नहीं ये लाल, क्यों कह रहा है वो, इसलिए कि उसने तासुब का चश्मा लगा रखा है, तो उसमें आयब नहीं है, मगर तुम आयब उसमें तलाश कर रहे हो। ये दहशतगर्दी का मज़हब है, दहशतगर्दी का मज़हब है, दहशतगर्दी का मज़हब है, ये सब क्या है, मिली कोई चीज़ दहशतगर्दी की कभी कुरान में नहीं मिली। एक साहब थे वो गैर मुस्लिम पंडित, इस्लाम का तासुब, तो उन्होंने इस्लाम में कमियां तलाश की, मगर जब तलाश कर रहे थे तो किसी ने कहा एक क़ुरान की आयत आई, उन्होंने खुद बताया कि क़ुरान की एक आयत आई, नज़ल बिही अला क़ल्बिक, इसको जिब्रील आपके दिल पर लेकर उतरे हैं। कहने जब मैंने ये आयत पढ़ी कि क़ुरान कह रहा है कि जिब्रील ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके दिल पर इसको लेकर उतरे हैं, तो इस आयत ने मुझे बताया जब उनके दिल पे नाजिल हुआ है, लिहाजा क़ुरान को समझने के लिए ज़रूरी है कि हम उनकी ज़िंदगी देखें, हम उनकी जीवनी देखें, उनकी ज़िंदगी देखें जिनके दिल के ऊपर क़ुरान नाजिल हुआ। कहा जब मैंने उनकी ज़िंदगी देखी और उसके बाद मैंने क़ुरान को पढ़ा तो जहाँ जहाँ एतराज़ हो रहे थे वो सारे एतराज़ात ख़त्म हो गए। इसको हमने ख़ुद से समझने की कोशिश की थी, लेकिन जिस पर ये नाजिल हुआ है क़ुरान में क्या कहा गया, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा ने क्या फ़रमाया, काना खुल्कुहुल क़ुरान, नबी की सीरत क्या है, जो क़ुरान है यही नबी की सीरत, नबी की सीरत ये लफ्ज़ों का क़ुरान है, वो अमली क़ुरान है, वो नमूना है, वो आइडियल है, क़ुरान में जो कुछ लिखा है उसका मतलब क्या है, जो नबी ने कहा वो है क़ुरान, जो नबी ने किया वो है क़ुरान, जो नबी ने देखा और मना नहीं किया वो भी क़ुरान है। तो जब एक आदमी सीरत को पढ़ता है नबी की और फिर क़ुरान पढ़ता है तो हर आयत का मतलब उसको अच्छी तरह समझ में आ जाता है, जो एतराज़ है वो भी ख़त्म हो जाएगा। क्या एतराज़, सबसे पहले इस्लाम में कहा गया है कि गैर ईमान वालों से दोस्ती न करो, सख्ती से मना किया गया,
तो ये तो दोस्ती के खिलाफ है, दोस्ती तो मोहब्बत की अलामत है और ये दोस्ती से मना कर रहे हैं। तो इस्लाम में मोहब्बत की तालीम नहीं है, नफ़रत की तालीम। फिर जब हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो ज़िंदगी देखता है तो बिल्कुल इसके खिलाफ मिलती है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो गैर ईमान वाले हैं वो बीमार होते हैं उनको देखने जाते हैं, तो बीमार हो गए तो देखने जा रहे हैं, भूखे हैं उनको खाना खिला रहे, जिनकी मदद की ज़रूरत है उनकी मदद कर रहे हैं, जो सता रहे हैं उनको दुआएं दे रहे हैं, पावर है मगर बदला नहीं ले रहे हैं। ये कैसी दुश्मनी, ये कैसी दुश्मनी। जो कुरान है वही नबी की ज़िंदगी है। इसका मतलब ये है जहाँ पर ज़रूरत है कि दीन के मामले में दोस्ती कोई नहीं, दीन के मामले में कोई दोस्ती नहीं, आपकी वजह से हम अपना दीन छोड़ दें ये नहीं हो सकता, लेकिन आपकी मदद करेंगे, आपको खाना खिलाएंगे और ज़रूरत होगी तो कपड़े पहनाएंगे, हर तरह की मदद करेंगे। तो उसी को बताया अल्लाह ताला, फरमाता इसमें कोई आयब है नहीं। वान तुम शोहदा, और तुम भी अच्छी तरह जानते हो कि इस्लाम में कोई आयब नहीं। वमल्लाहु बिगाफिरिन अम्मा तअमलून, और जानने के बावजूद इस्लाम में जो तुम आयब निकाल रहे हो तो तुम ये समझ रहे हो अल्लाह नहीं जानता। अल्लाह तुम्हारी इस कार्रवाई से बेखबर नहीं है, मगर फ़र्क यह है कि फौरन सज़ा नहीं देता। अगर फौरन सज़ा देने लगे सब लाइन पे आ जाएंगे, हैं, ये तो इम्तिहान है दुनिया। ज़्यादातर लोगों ने यही कहा कि अगर इस्लाम सच्चा है हम गलत हैं तो अल्लाह का अज़ाब क्यों नहीं आ रहा। वयस्तअजिरूनका बिलअज़ाब, वो आपसे जल्दी अज़ाब मांगते हैं। अल्लाह फरमाता है कि अगर अज़ाब का वक्त मुकर्रर ना होता तो अब तक की अज़ाब आ चुका होता, मगर तुम्हारे जल्दी करने से टलेगा नहीं, और जब वक्त आएगा तो फिर एक लम्हा आगे नहीं एक लम्हा पीछे नहीं। अल्लाह ताला फरमाता है, ये तो हुआ अहले किताब को खिताब कि मियाँ ये न समझना जो चाहे करें कोई मसला नहीं है, अल्लाह को एक एक हरकत तुम्हारी पता है, अल्लाह को कुदरत भी है और तुम्हारा अकीदा भी है कि मरने के बाद अल्लाह के वहाँ जाना है, एक एक अमल का अल्लाह ताला हिसाब लेगा। फिर मुसलमानों से खुदा ने कहा, क्या तुमने देख लिया ये तुम्हारे दोस्त नहीं है, ये तुम्हारे दुश्मन हैं, ये तुमसे हसद कर रहे हैं, और हसद जिससे किया जाता है वो आदमी कैसा होता है, बोलो कैसा होता है, जिससे लोग जलते हों वो आदमी खुशनसीब होता है बदनसीब होता है, कैसा होता है, सोच रहे हैं क्या बताएं। अरे वो खुशनसीब होता है, हसद जब भी किया जाता है, जलन जब भी होती है तो अच्छी बात पे होती ख़राब बात पे, अच्छी हैं कह रहे ख़राब बात पे, हाँ। हसद जब आदमी जलता है किसी से तो काहे पे जलता है, उसको जो चीज़ हासिल है वो है अच्छी मगर मुझे हासिल नहीं है, उसके पास है मेरे पास नहीं, और वो चीज़ ख़राब नहीं है, अगर ख़राब होती तो अच्छा है, नहीं है तो क्या हो, और अच्छा है बहुत अच्छी बात। हसद करने वाला समझता है जिससे हम हसद कर रहे हैं वो हमसे आला है और हम नीचे हैं, अगर ऐसा ना हो तो वो हसद
कर ही नहीं सकता। और जिस आदमी से कोई हसद न करे वो आदमी खुश नसीब नहीं है। क्यों? इसके अंदर कोई खूबी नहीं, ये भी तो लोग नहीं जल रहे हैं। और जितनी खूबियां होंगी उतने ही ज्यादा लोग जलेंगे। और लोग बुरा भला कहेंगे। अच्छा, फिर क्या होगा जब हसद करेंगे? और वो नेमत ऐसी है कि जो मेहनत से तो हासिल हो नहीं सकती। अब उसके पास है और हम लाख मेहनत करें, सर खपाएं, फिर भी वो मुझे मिलेगी नहीं, अब उसके पास है तो क्या तरीका है उसको डाउन करने का कि उसकी बुराइयां करो, उसको जलील करने की कोशिश करो, उसको छुपाओ, कुछ तरकीबें ऐसी करो कि वो नेमत उससे छिन जाए, उसकी इज्जत डाउन हो जाए। गीबा, चोली, बुराइयां जो लोग करते हैं काहे के लिए करते हैं? इसीलिए करते हैं। वो क्या चाहते हैं? भाई जिसकी बुराई करोगे तो उसकी इज्जत बढ़ेगी घटेगी? घटेगी ना। तो इज्जत क्यों घटा रहे हैं आप? आप जानते हैं उसकी इज्जत ज्यादा है। और हसद आपके दिल में है इसीलिए आप उसी की बुराई कर रहे हैं। और इससे अल्लाह वाले भी महफूज नहीं रहे। इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के ज़माने में भी लोग उनको बुरा कहते थे और आज भी इमाम साहब को लोग बुरा कहते हैं। जितने गैर मुकल्लिद हैं, गैर मुकल्लिद समझे जो अपने आप को कहते हैं अहले हदीस मगर किसी इमाम को नहीं मानते। चार इमाम हैं, इमाम हनीफा, इमाम शाफई, इमाम अहमद इब्ने हम्बल, इमाम मालिक। और चारों के मानने वाले दुनिया में हैं मगर गैर मुकल्लिदों को जो परेशानी है वो किससे है? अकेले इमाम हनीफा से है, इमाम हनीफा के मानने वालों से है। किसी इमाम को बुरा नहीं कहेंगे और किसी इमाम के मानने वालों से भी उलझेंगे नहीं। इमाम हनीफा को बुरा कहेंगे और हनफियों को बुरा कहेंगे। क्यों? वजह, ये बुराइयां करने का मतलब क्या है? इमाम हनीफा आला हैं तो उनकी इज्जत डाउन करना चाहते हो मगर तुम्हारी बेइज्जती करने से उनकी इज्जत घटेगी नहीं, बढ़ेगी। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के उस्ताद हैं, उनका नाम है अब्दुल्ला इब्ने मुबारक, अब्दुल्ला इब्ने मुबारक, इमाम बुखारी के उस्ताद, बहुत बड़े आलिम, बहुत बड़े आलिम, बहुत बड़े आलिम, बहुत बड़े मुहद्दिस, बहुत बड़े फ़कीह, बहुत बड़े मुजाहिद। यानी उनके बारे में किसी ने ये नहीं कहा इनके अंदर ये ख़राबी है, कहीं से कोई कमी ना निकाल सका। अब्दुल्ला इब्ने मुबारक, अब्दुल्ला इब्ने मुबारक शागिर्द हैं इमाम आज़म अबू हनीफा के और बुखारी के उस्ताद। अब्दुल्ला इब्ने मुबारक कहने लगे कि अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह को जो भी बुरा कहता है वो दो बातों में से एक बात उसमें ज़रूर होगी, तीसरी कोई बात नहीं। या तो फरमाया कि वो इमाम अबू हनीफा को जानता नहीं, क्या हनीफा का मकाम क्या है, इल्म क्या है, अजमत क्या है, कमाल क्या है, खूबियाँ क्या हैं, जानता नहीं बेचारा। और या फिर अगर जानता है और फिर बुरा कह रहा है तो फिर वो हासिद है, हसद करने वाला है। इसके अलावा कोई तीसरी शक्ल नहीं, चाहे वो आलिम हो चाहे गैर आलिम हो, कोई भी हो, हसद करने वाला खुद समझता है कि ये नेमत इसके पास है और मेरे पास नहीं और ये हमसे आला दर्जे का है और ये बड़ा ख़तरनाक गुनाह है। इसलिए हसद करने वाला वो नेमत छीन तो नहीं पाता लेकिन वो अंदर अंदर एतराज़ उसका किस पर है पता है?
अल्लाह के ऊपर, अल्लाह पे भी एतराज़ है उसका, क्यों? मुस्तहिक तो हम थे ऐ अल्लाह मियाँ, वो आपने दिया उसको, गैर मुस्तहिक को आपने ये चीज़ दे दी है अल्लाह, तो ये अल्लाह पर एतराज़ हुआ। और जो अल्लाह पे एतराज़ करे तो उसकी नेकियां तो बहुत बढ़ेंगी, है ना, नेकियां बढ़ेंगी ना उसकी। जो अल्लाह पे एतराज़ करे तो बचेगा क्या? अल्लाह अलीम है, अल्लाह हकीम है, उसने जो चीज़ जिसको दी है वो उसका मुस्तहिक था। नबी के बारे में कोई कहते गैर मुस्तहिक को दिया तो उसकी नेकियां बर्बाद हुई, अल्लाह के बारे में कह रहा है। इसीलिए कहा हसद करने वाले की नेकियां ऐसे जलती हैं जैसे आग लकड़ियों को जला देती है। और ये जो आग मिसाल दी अल्लाह के नबी ने, ये भी बड़ी मनाफेज है कि आग जो है वो ये कभी नहीं फैसला करती, ये मौलाना साहब की लकड़ी है, इसको नहीं जलाना चाहिए, है ना, ये इस्लाम दुश्मन आदमी की लकड़ी है, इसको जला दो, ये तो मौलाना साहब की लकड़ी, इसको नहीं जलाएंगे, ये नमाजी आदमी, दीनदार आदमी, ये हाफिज हैं, आग को इससे कोई मतलब नहीं है। दरिया को अपनी मौज की तो यानियों से काम, कश्ती किसी की पार हो या दरमियाँ रहे, उससे क्या मतलब। तो हसद कोई भी करे नेकियां सबकी ख़त्म होंगी, चाहे आलिम हो, हाफिज हो, कारी हो, है बदअमल हो, कोई भी हो, नेकियां सबकी जलेंगी। दूसरी चीज़ आग की खसूसियत क्या है पता है? आग की खसूसियत पता है जी? नहीं। अगर आग में कोई चीज़ जलाने के लिए न डाली जाए, आग हो और उसके जलाने के लिए कोई सोख्ता, कोई ईंधन उसमें न डाला जाए, तो आग क्या करती है पता है? मालूम क्या है? खुद उसका एक हिस्सा दूसरे हिस्से को खा जाता है। जब आग को कुछ खाने के लिए आप नहीं देंगे तो अपने आप को खाती है वो। या कुलु बादुहा बाजा, उसका एक हिस्सा दूसरे हिस्से को खा के ख़त्म कर देता है। तो जाहिर बात है हसद करने वाले का नुकसान क्या होता है? जिससे हसद कर रहा है उसकी नेकियां नहीं, इसकी नेकियां ज़ाय हो रही। एक आखिरत का नुकसान, दूसरा नुकसान क्या है? इसका खून भी बहुत बढ़ रहा होता है। किसका? हसद करने वाले का खून बढ़ता है ना, हमेशा खुश रहता है वो, हमेशा खुश रहता है। और ऐसी बीमारी, ऐसी बीमारी, उससे कुछ कहने की ज़रूरत ही नहीं है, उलझने की ज़रूरत ही नहीं है, सब्र करते रहिए बस, खाली देखिए क्या होता है। वो खुद ही अंदर अंदर सुलग रहा है और सुलग करके ख़त्म हो रहा है। और ये बीमारी कब तक रहती है? कहा जब तक जान में जान है, जब तक जिंदा रहेगा जलता ही रहेगा, मरेगा तब ख़त्म होगा। तो बताइए, किसी का नुकसान कर रहा है, खुद उसका अपना नुकसान हुआ। बीमीर ऐ हसूद की रंजेश, शेख सादी कहते हैं ऐ हसद करने वाले मर जा, इसलिए कि ऐसी बीमारी है कि जुद ब मर्ग नतवा रुस्त, मौत के बगैर इससे छुटकारा हासिल नहीं होगा, लिहाजा अच्छा है मर ही जाओ तुम। कुरान भी यही कहता है, उल मूतू बिगैज़िकुम, इनसे कहो मर जाओ अपने हसद की वजह से, यही इलाज है। अल्लाह ताला फरमाता है ईमान वालों, वो तो तुमसे हसद कर रहे हैं, यहूदी लोग जब हसद कर रहे हैं तुम्हारे दुश्मन हैं,
और दुश्मन हर अकलमंद आदमी, दुश्मन अगर सही बात भी कहता है तो फौरन कबूल नहीं करता, इसलिए कि इसमें उसका कुछ ना कुछ फ़ायदा होगा, है ना। शेख सादी कहते हैं अगर दुश्मन ये कहे कि दाईं तरफ रास्ता है, जहाँ तुम जाना चाहते हो वो इधर गया है रास्ता, कहा दाईं तरफ ना जाना, किधर जाना, बाईं तरफ, माई तरफ जाना। अल्लाह फरमा रहा मुसलमानों तुमने सुन लिया, ये कैसे लोग हैं, ये किताब वाले हैं, ये पढ़े लिखे हैं, ये नबी पर ईमान का दावा करते हैं, मगर इसके बावजूद इनकी हरकतें देखी, इसलिए कभी भी इनकी बातों में ना आना। अगर इनकी बातों में आए तो कुबड़ा क्या चाहता है, क्या चाहता है, पूरी दुनिया कुबड़ी हो जाए। ये ईमान से महरूम हैं, ये जब भी तुम्हें मशवरा देंगे तो ये चाहेंगे तुम भी ईमान से महरूम हो जाओ। सुनिए कुरान क्या कहता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालो, इन तुतीऊ फरीकम मिनल्लज़ीना ऊतुल किताब, अगर तुमने कहना मान लिया एक जमात का अहले किताब में से, अगर कहना मान लिया, यरुद्दूकुम बादा ईमानिकुम काफिरीन, तो तुम्हारे ईमान लाने के बाद कुफ्र की तरफ तुम्हें दोबारा पहुंचा देंगे, लौटा देंगे तुम्हें फिर से, अच्छे भले ईमान वाले हो धीरे धीरे क्या होगा, कुफ्र में मुब्तिला हो जाओगे। अगर तुमने इनका मशवरे को मान लिया, हुआ क्या था कि मदीने तय्यबा में दो कबीले थे अंसार के, एक औस और एक, बोलो, पढ़ा नहीं कुछ, खजरज, औस और खजरज, ये दो कबीले थे अंसार के, औस और खजरज, और इनमें बड़ी लड़ाइयाँ आपस में होती रहती थी, बहुत लड़ाइयाँ होती रहती थी। एक मर्तबा लड़ाई इनकी छिड़ी, उसका नाम है बुआस, तो 120 साल तक लड़े हैं ये लोग, कितने दिन, एक सदी, 100 साल और उससे ऊपर 20 साल और, 120 साल लड़ते रहे। और यहूदी क्या करते थे, इनको ऊंचा करते थे और कभी उनको ऊंचा करते थे, और कहते थे असलहे की ज़रूरत हो तो फिर हमसे ले लो, ये सुपर पावर अमेरिका, ये रशिया, ये सब कौन लोग हैं, उन्हीं की औलादे हैं, असलहे बेच रहे हैं, पहले अमन ख़राब करते हैं, अमन में आग लगाते हैं, फिर असलहे की ज़रूरत पेश आती है, पहले से तैयार रखते हैं और अपने मुंह मांगे दामों पर बेचते हैं। कभी सऊदी अरब ख़रीद रहा है, कभी कतर ख़रीद रहा है, कभी कोई ख़रीद रहा है, उन्हीं को लड़ा भी रहे और उन्हीं के हाथ बेच भी रहे, ये नया मामला थोड़ी है, पुराना शिकारी नया जाल लाया, मामला वही है। ये लोग करते थे ये हरकतें, और वो बेचारे दुश्मनी में इतने अंधे थे, उन्होंने सोचा ही नहीं कि हमारे बल पे ये बढ़ रहे हैं और हमारा खून पी के ये मोटे हो रहे हैं। अल्लाह ने उन पर रहम फरमाया और अल्लाह के आखिरी पैगंबर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के से मदीने हिजरत करके पहुंच गए। औस ने भी ईमान कबूल किया और खजरज में भी ईमान कबूल किया, वो ऐसी 120 साल की नफरत ख़त्म होकर रह गई और आपस में शीरो शकर हो गए। क्या हो गए, शीरो शकर क्या होता है, शीरो शकर, शीर माने दूध और शकर माने शकर, दूध में अगर शकर डाल दी जाए उसके बाद फिर आप तलाश करिए शकर को, उसके दाने, शकर के दाने ढूंढिए, ढूंढ के दिखाइए क्या हो गए वो सब,
मिल गए, शीर व शकर हो गए वो। औस कौन है, हजरत कौन है, कोई फर्क नहीं रहा, सब मुसलमान हैं। एक दूसरे के ऊपर जान कुर्बान करने लगे। इस्लाम ने कैसा इनकलाब बर्पा किया, मिजाज बदल दिया, सोच बदल दी, फिक्र बदल दी। अल्लाह के नबी जब आए थे मक्के में, वे पैदा हुए थे तो क्या मुआशरा था, लोग लड़कियों को जिंदा दफन करते थे और फख्र समझते थे इतनी लड़कियां हमने दफना दी। अल्लाह के नबी जब तशरीफ लाए और आपने जो उनको नुस्खे कीमिया दिया, नुस्खे कीमिया, उतर कर हिरा से सुए कौम आया और एक नुस्खे कीमिया साथ लाया। नुस्खे कीमिया आपने दिया, नुस्खे कीमिया क्या होता है, है भाई ये कीमिया क्या चीज होती है, कीमिया जानते हो, कीमिया जानते हो, क्या किसी चीज को छुआने से सोना बनता, लोहे में, ये क्या बात बता रहा, कीमिया कहते हैं सोना बनाने का नुस्खा। तांबे को अगर सोना आप बनाना चाहें तो उसके लिए नुस्खा होगा, उसके ज़रिए से तांबा सोना बन जाएगा। तो ये नुस्खा जो है ये कैसा है, कीमती है या मामूली है, बहुत कीमती है, लोग इसकी तलाश में रहते हैं, बादशाह तलाश में रहते हैं कि भाई तांबे को सोना बना लेंगे, नुस्खा कीमिया उसे कहते। अल्लाह के नबी हीरा की पहाड़ियों से एक नुस्खा लेके आए थे, वो नुस्खा कीमिया था। वो क्या है नुस्खा, कुरान पाक, बदल के रख दिया इसने मिजाजों को, अखलाक को, आदात को, तहजीब को, फिक्र को, अकीदे को, आमाल को, मुआशरे को, ऐसा इनकलाब। ये जो लड़ते थे, ये 120 साल तक जो लड़े थे तो बुनियाद क्या थी पता है, पहले हम अपने ऊँट को पानी पिलाएंगे, उनका हम पहले पिलाएंगे, सिर्फ इस बात पे लड़ाई हुई थी पहले पानी पिलाने पे। अच्छा उन्होंने पहले पानी पिला लिया तो क्या हो गया उससे, और कितने दिन लड़े, 120 साल, कितने लोग खत्म हो गए, कितनी औरतें बेवा हो गई, बच्चे यतीम हो गए। इस्लाम ने क्या इनकलाब पैदा किया इनमें, आखिर वक्त था उनका। हजरत हुज़ैफ़ा फरमाते हैं जंग यरमूक पे वहाँ मैं पहुँचा, मेरे चचाजाद भाई भी थे, सोचा आखिरी वक्त में पानी पिला देंगे, तो उनको जल्दी से तलाश किया ज़ख्मियों में, शहीदों में तो मिले नहीं, ज़ख्मियों में तलाश किया, एक जगह दिख गए, तो मैंने कहा पानी पिएंगे, तो कहने लगे कि वो इतना कमज़ोर हो चुके थे कि आवाज़ भी नहीं निकल रही थी, इशारे से कहने लगे कि हाँ। जल्दी से मैंने प्याले में पानी उंडेला और मुंह के जैसे करीब किया, पड़ोस में एक और ज़ख्मी लेटा हुआ था, उसने कहा आतश प्यास, तो मेरे भाई ने इशारा किया हमें रहने दो, इनको पिला दो पहले। ये वही हैं जो पहले बकरी के पानी पिलाने पे 120 साल लड़े थे, आखिर वक्त में प्यास, बोलने की ताकत नहीं है, आखिर वक्त दुनिया से जा रहे हैं और क्या कह रहे हैं, पहले इनको पिला। अब जब उनके करीब पहुँचे तो दूसरा पड़ोसी कह रहा अल आतश, उन्होंने भी ये नहीं पिया, कहें पहले इनको पिला दो। जब उसके करीब मुंह के करीब किया तो तीसरा पुकारा अल आतश, तो उसने भी नहीं पिया। यानी ये नहीं एक आदमी ऐसा हो, नबी की तालीम ने सबको बदल के रख दिया था, सब एक जैसे थे, हम हुए तुम हुए कि मीर हुए, उसकी जुल्फों के सब असीर, सब में इनकलाब। पता है 11 आदमी, कितने 11 आदमी ऐसे थे जो मरने के करीब थे और सब प्यासे थे, और जब पानी करीब किया जाता था तो उनमें से किसी ने पानी नहीं पिया और कहा मेरे भाई को पहले पानी पिला दो, और 11वें तक पहुँचे तो दम तोड़ दिया,
पलट के आए दसवें के पास, वो भी जा चुके, फिर पलट करके आए नवे के पास, उनकी रूह परवास कर चुकी, हर एक के पास सब रुखसत हो गए, जल्दी से आए दौड़ते वो भाई के पास, वो भी जाते। देखा आप, ये इनकलाब किसने पैदा किया? इस्लाम ने इनकलाब पैदा किया। सींचा था इसे खून से कुछ तश्ना लबों ने, तब जाके इस अंदाज का मैखाना बना है। ये इनकलाब नबी की सीरत का था, आपकी आमद का था। दूसरा इनकलाब, लड़कियों को जिंदा दफनाते थे ना, तो जब उम्रा किया अल्लाह के नबी ने, उम्रतुल कज़ा, उम्रतुल कज़ा जानते हैं, नमाज कज़ा होती है, किसे कहते हैं नमाज कज़ा, वक्त पर नहीं पढ़ सके तो बाद में पढ़ना। सन 6 हिजरी में अल्लाह के नबी उम्रा करने आए थे, मक्के के लोगों ने रोक दिया था, इस साल नहीं, सुलह हुई थी, 7 में आपने उम्रा कज़ा किया। जो उम्रा कज़ा करके वापस होने लगे तो हज़रत हमज़ा, ये कौन था भाई, आए कहाँ, क्या हुआ, किसके, अच्छा फिर क्या हुआ, क्या आगे तो बताओ। जो उम्रा करके आप वापस होने लगे वहाँ से, तो हज़रत हमज़ा तो शहीद हो चुके थे, उनकी बेटी एकदम से दौड़ती हुई आई, या अम्मी, ए मेरे चचा, ए मेरे चचा, और ये कह करके हज़रत अली ने उनको पकड़ लिया। अब उसके बाद कि मुझे भी साथ में ले चलिए मदीने, ला रहे। अब उसके बाद में झगड़ा होने लगा, इन सहाबा में झगड़ा भी होता था, सहाबा में भी झगड़ा होता था, मगर उनका झगड़ा दौलत के लिए नहीं होता था, उनका झगड़ा दीन के लिए होता था, सवाब के लिए होता था, है पहली सफ में नमाज पढ़ने के लिए, अजान कहने के लिए। अब झगड़ा काहे में हुआ, हजरत अली कहते थे कि मैं इसकी परवरिश करूँगा, इस बच्ची की। हजरत अली के बड़े भाई हजरत जाफर बोले, जी नहीं, मैं परवरिश करूँगा। हजरत जैद इब्ने हारसा बोले, जी नहीं, आप दोनों लोग नहीं, हम करेंगे परवरिश। एक लड़की कहाँ, उसको दफनाना लोग फख्र समझते थे, आज एक लड़की उसकी परवरिश में झगड़ा हो रहा, जैसे हजरत मरियम की परवरिश में झगड़ा हो रहा था। सूरह आले इमरान में पढ़ा, हर आदमी चाहता था हम परवरिश करेंगे, यहाँ हजरत हमजा की बेटी के बारे में झगड़ा हो रहा, और झगड़ा करने वाले कौन, हजरत अली, भाई भाई से झगड़ा कर रहा है, हजरत अली, हजरत जाफर, हजरत जैद। तो दलाइल क्या थे उनके, हजरत अली कह रहे थे ये मेरे चचा की बेटी है, वे हुजूर के चचा थे हजरत हमजा, हजरत अली के भी तो चचा थे हजरत हमजा। जाफर क्या कह रहे थे, मेरे चचा की भी बेटी है और इसकी माँ की बहन यानी इसकी खाला मेरे निकाह में है। हजरत जकरिया के वहाँ क्या मामला था, जकरिया की बीवी क्या थी, खाला थी, कहले खाला भी इनके वहाँ। हजरत जैद क्या कह रहे थे, अल्लाह के नबी ने हमजा को मेरा भाई बनाया था, भाईचारा कराया था, हमजा और जैद तुम भाई भाई हो, ये मेरे भाई की, मेरी भतीजी है। अब झगड़ा कैसे ख़त्म हुआ, अल्लाह के नबी के पास तीनों पहुँचे, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, देखो भाई परवरिश का हक तो जाफर को है, इसलिए कि इनके निकाह में इसकी खाला है, और खालतु कल उम, और खाला माँ की तरह होती, हालांकि उस बच्ची की फूफी भी मौजूद थी, फूफी कौन उसकी, हजरत हमजा की बहन, हजरत हमजा की बहन कौन हुई, हजरत सफिया, वो मौजूद हैं, वो मौजूद हैं, उनका थोड़ी इंतकाल हुआ, मगर खाला ज़्यादा हकदार है।
आपने फैसला कर दिया। फिर हज़रत अली का दिल, भाई फैसला कर दिया, तीनों चाहते थे, तो आपने क्या कहा हज़रत अली से, अली अंत मिन हु आना मिन का, अली तुम मेरे हो और मैं तुम्हारा हूँ। फिर जाफ़र से कहा, जाफ़र अंत अशबहत खल्की व खुल्की, जाफ़र तुम शक्ल में भी मेरे जैसे हो और अखलाक में भी मेरी तरह हो। जाफ़र हज़रत अली के बड़े भाई, जाफ़र तैयार नजाशी के वहाँ जिन्होंने तकरीर की थी, वो हज़रत जाफ़र। अल्लाह के नबी ने उनको क्या कहा, अशबात खल्की व खुल्की, जाफ़र तुम मेरे जैसे हो, काहे में, सूरत में भी और सीरत में। ये बहुत बड़ी सनद है, बहुत बड़ा एजाज़ है, मगर हज़रत अली का नाम का वजीफ़ा पढ़ने वाले, हज़रत अबू तालिब का ज़िक्र करने वाले अबू तालिब के इस बेटे को भूले हुए हैं, इनका कभी ज़िक्र नहीं। क्या बात है, इनसे क्या दुश्मनी है? जाफ़र तैयार का ज़िक्र क्यों नहीं है? फिर आपने हज़रत ज़ैद से क्या कहा, अंता खूना व मौलाना, ज़ैद तुम मेरे भाई हो और मेरे महबूब हो। तीनों को बराबर किया, कहा लेकिन मुस्तहिक कौन है परवरिश का, हज़रत जाफ़र, इसलिए कि उनके वहाँ उसकी लड़की की खाला है। हुज़ूर ने हज़रत ज़ैद को क्या कहा, अंता मौलाना। लोग कहते हैं मौलाना कहना ठीक नहीं है, किसी को मौलाना कहोगे तो शिर्क हो जाएगा, ठीक नहीं है। और हुज़ूर क्या कर रहे हैं, अंता मौलाना ज़ैद से कह रहे हैं, तुम मेरे महबूब हो वाखूना और मेरे भाई हो। तो औस व खज़रज के लोग लड़ रहे थे, 120 साल लड़ते रहे। अल्लाह के नबी जब वहाँ पहुँचे तो आपने इस्लाम की बरकत से उनके दिलों को ऐसा जोड़ा कि आपस में शीरो शकर हो गए। अब जब शीरो शकर हो गए तो उनके असलहे बिकना बंद हो, दुकान ठंडी। ये लड़ते थे, अब बताइए सब मिलके बैठ गए। इत्तेहाद, किसी के इतिहास से किसी के पेट में दर्द हो रहा है। अगर अली में और अबू बकर में इतिहास साबित किया जाए कि अबू बकर में और उमर में और उस्मान में कोई लड़ाई नहीं थी, तो किसी के पेट में दर्द होता है, होता है नहीं होता? वो चाहते हैं कि मोहब्बत साबित ना हो, ऐसा मज़हब है। दुनिया मोहब्बत फैलाती है, वो नफ़रतें फैलाते हैं। ये वही लोग हैं, उन्हीं की औलादे हैं, उन्हीं यहूदियों की। तो उस यहूदी ने क्या किया, आप सांप लौट रहा है, ये लोग आपस में मिल गए, बताइए, इतनी ज़बरदस्त मेहनत पे पानी फिर गया। तो फिर क्या किया, एक यहूदी था, उसका नाम था शम्मास इब्ने कैस, और अंधा भी हो चुका था, मगर कितना जहरीला था। उसने एक आदमी को उसने देखा है, सब आपस में बैठे हुए हैं, हंसी मजाक बातें हो रही हैं, कभी लड़ते थे ऐसे लंबे। एक आदमी से कहा, कहने ऐसा है, तुम जाओ जहाँ ये लोग बैठे हुए हैं, वहाँ जाके वो शेर पढ़ दो। जब लड़ाई के दरमियान में ये शेर, ये भी पढ़ते थे, ये भी शेर पढ़ते थे, अपनी कामयाबी पर वो अपनी कामयाबी पर, वो जाके तुम शेर पढ़ देना वहाँ। यानी शैतान ने क्या कहा था, वो शीरा लगाया था, याद है कहाँ पे, हलवाई की दुकान। कौन थे हलवाई? बात बहुत अच्छी कही इन्होंने। तो उसने कहा कि शेर पढ़ देना, अब वो जो शेर पढ़े तो पुरानी यादें ताज़ा हो गई। अब उन्होंने कहा, अपने लोगों को आवाज़ दी, उन्होंने अपने लोगों को आवाज़ दी, और वही ज़माने जाहिलियत में जो जंग होती थी, वही आंखों में खून उतर आया,
और खाली ज़बानी बात हुई, करीब था कि असलहे भी निकल आए। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़बर मिली, आप जल्दी से मुहाजिर और अंसार सहाबा को लेके आए और आपने फरमाया कि मेरे होते हुए ज़माने जाहिलियत की तरफ तुम फिर पलट करके जाओगे, मेरे होते हुए। और आपने जो समझाया उनको कुरान नाज़िल हो रहा अल्लाह का कलाम, मुसलमान होने के बाद, ईमान की बुलंदी मिलने के बाद, वो सब समझ गए, एकदम से शैतान का बुना हुआ जाल टूट गया, बिखर गया। सब रोने लगे, आपस में गले मिल गए। अल्लाह उसी वाक़े का जिक्र कर रहा है इस आयत में, क्या, ऐ ईमान वालो अगर तुम कहना मानोगा, फरीकम मिनल्लज़ीन उतुल किताब, अहले किताब में से एक जमात का, यरुद्दुकुम बादा ईमानिकुम काफिरीन, तो तुम्हें ये ईमान लाने के बाद काफिर बना देंगे, काफिरों वाले काम में मुब्तला कर देंगे। ईमान वाला को काम नहीं है कि वो आपस में लड़े और एक दूसरे का खून बहाए। फिर अल्लाह कह रहा है ये कर रहे हैं कोशिशें, मगर ये कोशिश में कभी भी कामयाब नहीं होंगे कि सहाबा को ये फिर से क्या बना दें, काफिर बना दें सहाबा को। मगर आज के जो दौर के लोग हैं वो कहते हैं हमने बना दिया, क्या कहते हैं सहाबा के दुश्मन, क्या कहते हैं हमने उनको काफिर बना दिया। अल्लाह क्या कह रहा है, ये यहूदी अगरचे ये बड़े शरारती हैं, बड़े फितीन हैं, इनकी साजिशें बड़ी गहरी हैं, लेकिन ये तुम्हें काफिर नहीं बना सकते। क्यों नहीं बना सकते, सुनिए अल्लाह फरमाता है, वकैफ़ तकफुरूना, और तुम कैसे कुफ्र कर सकते हो, तुम कैसे कुफ्र कर सकते हो, वअन्तुम तुतला अलैकुम आयातुल्लाह, हालांकि तुम्हारे सामने अल्लाह की आयतें पढ़ के सुनाई जाती। कुरान की आयतें जब नबी तुम्हें पढ़ पढ़ के सुना रहा हो तो कुफ्र का कोई सवाल ही नहीं पैदा होता। अल्लाह फरमाता है वफीकुम रसूलू, तुम कैसे कुफ्र कर सकते हो, तुम्हें कुरान पढ़ के सुनाया जाता है और तुम्हारे दरमियान फीकुम रसूलू, अल्लाह का रसूल मौजूद, अल्लाह के रसूल के मौजूद होते हुए इनकी साजिशें कामयाब नहीं हो सकती, तुम कुफ्र में कैसे मुब्तला हो सकते हो। और सुनो, क़यामत तक के लिए अल्लाह कायदा बता रहा है, क्या, ओमन यातसिम बिल्लाह, जो अल्लाह को मजबूती से थाम लेगा और अल्लाह पर कामिल ईमान रखेगा और अल्लाह के हुक्मों पर अमल करेगा, फ़कत हुदिया इला सिरात मुस्तकीम, तो उसको सीधे रास्ते की तरफ रहनुमाई मिल चुकी है, और जब मिल चुकी है तो कोई उसे उस रहनुमाई से महरूम नहीं कर सकता, गुमराह नहीं कर सकता, ये हमेशा के लिए है। अगर कुरान से चिमटे रहो, अगर सुन्नत से लिपटे रहोगे, अल्लाह ताला फरमाता है, लिहाजा इसका इलाज क्या है पता है, नाज ना करो, इतराओ नहीं, घमंड ना करो, अल्लाह से डरते रहो। हज़रत मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह ने क्या कहा था, डरते जाओ करते जाओ, करते भी रहो सब कुछ, मगर अपना कमाल ना समझना कि हम सबसे ज़्यादा दीनदार हैं और बाकी सब यूं ही हैं, डरते रहना, कहीं ऐसा ना हो हमारी खबासत की वजह से, हमारी बुरी नीयत की वजह से हमारा नेक काम बर्बाद हो जाए, हमारा अज्र ज़ाय हो जाए। अल्लाह कह रहा है तमाम ईमान वालों से, किसी ख़ास तबके के लिए नहीं है, अल्लाह क्या कह रहा है सुनिए, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालों, इत्तकुल्लाह, अल्लाह से डरो, हक तुकाती, का डरते तो हैं अल्लाह से, हम डरते ना होते मस्जिद में क्यों आते, का जी नहीं, हक तुकाती, जैसा डरने का हक है वैसे डरो, अल्लाह से डरने का जब हक जैसा होगा वैसे जब डरेंगे तो फिर फिक्र अपनी होगी, दूसरे की फिक्र नहीं होगी। अपने पेट में दर्द जब होता है तो दूसरे का फिर ख्याल नहीं आता है, अपने ऐबों को देखेंगे, दूसरों को ऐबों पर नज़र नहीं जाएगी, कब,
जब अल्लाह का डर दिल में होगा जैसा कि होना चाहिए, और अगर नहीं है तो फिर सबसे अच्छे हम, हमसे अच्छा कोई नहीं, ये पैदा हो, इसका मतलब अल्लाह का डर है ही नहीं। वला तमूतुन्ना इल्ला वान्तुम मुस्लिमून, और फरमा जान न देना मगर इस्लाम की हालत में, देखो किसी और हालत में तुम्हारा इंतकाल न हो, इस्लाम ही पे मरना। इसका क्या ताल्लुक हुआ कि डरते रहो इस्लाम ही पे मरना, दोनों में क्या ताल्लुक है? इंशाल्लाह कब? अगले हफ्ते को इंशाल्लाह। अल्लाह ताला तौफीक अता फरमाए अमल करने की। اللهم صل على سيدنا وعلى آل سيدنا كما تحب وترضى كما تحب وترضى اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال أم حجر کا انتقال ہو گیا انا لله وانا الیہ راجعون اللہ مغفرت فرمائے ناظمہ کا انتقال ہو گیا انا لله وانا الیہ راجعون اللہ مغفرت فرمائے سلیم اور ان کی اہلیہ کی طبیعت خراب ہے और जावेद की वालिदा की तबीयत ख़राब है। अल्लाह इन बीमारों को जिनका नाम लिखा है और जिनका नाम नहीं लिखा है, अल्लाह उन तमाम बीमारों को शिफा अता फरमा। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन नार। ऐ अल्लाह हम सब के गुनाहों और ख़ताओं को माफ़ फरमा, हम सब की हाज़िरी को अपनी रहमत से कबूल फरमा, ईमान कामिल अता फरमा, आमाल सालिहा की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह जैसे तुझसे डरने का हक़ है, अपना खौफ, अपना डर, अपनी खशियत हम सब के दिल में पैदा फरमा, इस्लाम पर जीने की, इस्लाम पर मरने की ऐ अल्लाह हम सब को तौफीक अता फरमा, आखिरत की फ़िक्र नसीब फरमा, आखिरत की तैयारी की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह ईमान बहुत बड़ी नेमत है, अल्लाह कुरान तेरी बहुत बड़ी नेमत है, ऐ अल्लाह तूने बहुत सी नेमतें दी हैं, ऐ मालिक इनका हम शुक्र भी नहीं अदा कर सकते, अल्लाह हर नेमत की कदर और उसका शुक्र अदा करने की तौफीक अता फरमा। नाशुक्री से, गैर गज़ब वाले कामों से एक उम्मती की हिफाजत फरमा, इस दरस कुरान को अपनी रहमत से कबूल फरमा। ऐ अल्लाह इसकी बरकत से हमारे अकायद, आमाल, अखलाक, मुआशरे की इस्लाह फरमा, इसको हम सब की नजात और मगफरत का ज़रिया बना दे, इसकी बरकत से तमाम बीमारों को शिफा अता फरमा, शोएब की वालिदा को शिफा अता फरमा और उम्मत के तमाम बीमारों को शिफा अता फरमा। ऐ अल्लाह हम सब को इस्लाम पर ज़िंदा रख, ईमान पर मौत दे, ईमान वालों के साथ हश्र फरमा जिन्होंने दुआओं के लिए कहा है या लिखा है, या उनका हम पर हक़ है, ये वो उम्मीद रखते हैं, अल्लाह उन सब के नेक मकासद में कामयाबी नसीब फरमा। आमीन या रब्बल आलमीन व सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।